एक दिन किसान आराम कर रहा था। तभी एक केला उसके पेट पर आ गिरा। उसने सोचा, शायद पेड़ से गिरा, लेकिन ऊपर तो पेड़ था ही नहीं। अगले दिन फिर एक केला आ गिरा। इस बार किसान ने छाता लेकर बैठना शुरू कर दिया। तीसरे दिन पूरा आंगन केलेलों से भर गया। किसान ने ऊपर देखा तो एक तोता झूले पर बैठा केले फेंक रहा था। किसान गुस्से से चिल्लाया, अरे तोते, दिमाग तो ठीक है तेरा। तोता बोला, जब तक लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं करेगा केले बरसते रहेंगे।